तो नमस्कार दोस्तों, पहला दगड़ियों, आज है 14 सितंबर और ये है नैनीताल का मौसम। आखिरकार 48 घंटे की लगातार बारिश के बाद अब बारिश पे विराम लग चुका है, तो लोग भी अब घरों से बाहर निकलने लग चुके हैं और ये नैनी झील में नौकायन शुरू हो चुका है। जो नौकाएं कल तक झील में समा चुकी थी, अब पानी का झील का जलस्तर कम होने के बाद नौकाएँ ऊपर आ गई हैं और अब नौकायन शुरू हो चुका है। सैलानी भी काफ़ी संख्या में नैनीताल पहुँचे हुए हैं घूमने के लिए। हालांकि अभी भी कोहरा लगा हुआ है नैनीताल में, लेकिन राहत की बात यह है कि बारिश पे विराम लग चुका है। दोस्तों, कोहरे के बीच भी काफ़ी मनोरम दृश्य हो जाता है नैनीताल का। काफ़ी संख्या में सैलानी पहुँचे हैं नैनीताल की सुंदरता का लुत्फ लेने के लिए। छुट्टियाँ भी अब शुरू हो चुकी हैं, तो छुट्टियों के चलते भी काफ़ी संख्या में सैलानी पहुँचे हुए हैं। तो उपयुक्त मौसम है नैनीताल घूमने के लिए। बारिश का विराम लग चुका है फिलहाल, और ये मानसून की आखिरी बारिश थी। तो दोस्तों, 48 घंटे की लगातार बारिश के बाद अब बारिश पे विराम लग चुका है और मेले में भी अब लोग आने लग गए हैं और थोड़ी सी उम्मीद जग चुकी है मेले में दुकानदारों को, झूले वालों को, कि उनका नुकसान जो है काफ़ी हद तक नुकसान की भरपाई हो जाएगी। आज और कल और मेला है। वैसे प्रशासन से 2 दिन मेला बढ़ाए के जाने की मांग की है इन लोगों ने। तो अब ये पंत पार्क में चहलकदमी शुरू हो चुकी है बारिश पे विराम लगने के बाद। तो ये लोगों की चहल पहल दिखने लग गई है। अभी सुबह का समय है, तो मौसम आज साफ़ है, तो उम्मीद की जा रही है कि काफ़ी संख्या में लोग मेले का लुत्फ़ लेने आएंगे, क्योंकि 2 दिन से बारिश की वजह से मेले का लुत्फ़ नहीं ले पाए थे। थोड़ी देर में आया, जब मैं वहाँ था जब भी आ जाते।